हेलो दोस्तों। अभी मैं आया था एक मित्सुबिशी का एसी चेक करने के लिए जो कि कूलिंग नहीं हो रहा था। तो मैं तो पहले अंदर चेक किया इंडोर यूनिट में, तो बराबर एयर फ्लो आ रहा है, कॉइल साफ है। तो अभी इतने धूप में ये देख सकते हैं, ये बारिश में जो लगता है ना पुट्ठा पानी रोकने के लिए, इसमें उधर से इधर लगा था, उधर से पलटी मार दिया इधर। तो कॉइल पूरा ढक गया है, कंडेंसर। तो हवा नहीं खींच पा रहा है, इसके लिए ट्रिप हो रहा है, तो ठंडा नहीं हो रहा है। तो ऐसे अभी हुआ है, तो अभी इसका कितना चार्ज लेना चाहिए आप लोग कमेंट करके बताएं। और वीडियो कैसा लगता है वो भी साथ साथ में बताना। तब के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।